मैं रक्षांत गिरानी और आप देख रहे हैं मुंबई एक्सप्रेस। दोस्तों, आइए चलते हैं आज की विशेष खबर पर। कैसे रशीद कंपाउंड परिसर में फातिमा ईरानी बेचती है डुप्लीकेट कफ सिरप की बोतल। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है, कुछ दिनों पहले रशीद कंपाउंड जो ईरानी कस्बा रहता है जहाँ पर, वहाँ पर इमामबाड़ा है, उसी के पास में रहने वाले स्थानीय निवासी मुर्तुज़ा ने काफ़ी हंगामा किया था और न्यूज़ चैनल के माध्यम से एक मैसेज दिया था कि यहाँ पर फातिमा ईरानी जो है वो डुप्लीकेट कफ सिरप की बॉटल्स यानी कि बाटला बेचती है और जिसकी वजह से स्थानीय लोगों को काफ़ी दिक्कतें होती है। परंतु उसके बाद में फातिमा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी थी, मुमरा कोसा के मीडिया वालों को बुला करके अपनी सफाई में अपना पक्ष रखा था। फातिमा के कहने के मुताबिक मुर्तुज़ा उसे कफ सिरप की बोतल लाकर देने के लिए कह रहा था और कहता था कि तू मेरा माल बेचेगी और अभी तू किसी और का माल नहीं बेचेगी। इस तरीके का इंटरव्यू फातिमा ने और उसके घर वालों ने तमाम न्यूज़ चैनल वालों को अपने इमामबाड़े में बुला करके दिया था, जिसके बाद में कुछ न्यूज़ चैनलों पर ये न्यूज़ भी चलाई गई थी। परंतु अब जो हम आपको वीडियो दिखा रहे हैं, साफ तौर पर इसमें देखा जा सकता है कि जो फातिमा ईरानी महिला है वो पहले अपने कपड़े के अंदर हाथ डालती है और एक काली थैली निकालती है। आपको बता दें कि ये स्टिंग ऑपरेशन हमने अपने ही बंदे से करवाया था। जिस बंदे से ये स्टिंग ऑपरेशन करवाया था उसके मुताबिक उसने फातिमा ईरानी से जो काली थैली ली थी उसके अंदर 2 डुप्लीकेट कफ सिरप की बॉटल्स थी और किस तरीके से फातिमा ने एक झूठी कहानी बनाई थी मुर्तुज़ा को फंसाने के लिए। न्यूज़ चैनल वालों को जो कहानी बताई थी, इसके अंदर इस वीडियो में आप गौर से सुनिए। फातिमा वो भी कह रही है कि मैंने उसे ही डीलर बना दिया, यानी कि मुर्तुज़ा को ही डीलर बना दिया, और न्यूज़ चैनल वालों को भी किस तरीके से बेवकूफ़ बनाया। अब देखना यह है क्या सफाई पेश करती है फातिमा इस मामले को लेकर के, क्योंकि इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है फातिमा अपने कपड़े के अंदर हाथ डाल करके एक काली थैली देती है और वहाँ से लगभग 1.5 या 2 मिनट उस युवक से बातचीत करती है, उसे सारा माजरा बता दिए, कैसे उस पर जो उंगली उठाई गई थी उसका उसने जवाब दिया। और ये भी देखना है कि मुमरा पुलिस किस तरीके से कार्रवाई करती है इस मामले में, क्योंकि साफ साफ देखा जा सकता है कि फातिमा ईरानी अपने मुंह से खुद कह रही है और खुले आम वहाँ पर धड़ल्ले से नशे का कारोबार कर रही है। धन्यवाद। धन्यवाद दोस्तों, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी ऐसी ही दिलचस्प खबरों के साथ में। जब तक के लिए सुरक्षित रहे, सतर्क रहे। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।